बाबा, ये क्या कर रहा है तू? तू कितना तेज भाग सकता है? अच्छा, मेरे साथ रेस लगाएगा तू? अरे तेरे साथ नहीं यार, इस आग के साथ। मौत के साथ रेस लगाना चाहता है? अरे जिंदगी जीने का मजा तब आता है दोस्त, जब मौत की उंगलियां थाम कर भागा जाए। क्या कहता है? बाबा, अगर ये आग बहुत ही खड़ूस होती है, साली पेट्रोल को छूते ही बुलेट की तरह निकलती है। अरे तो हम कौन से कम हैं? तू शोला है और मैं आतिश।